हेलो फ्रेंड्स, आई एम शालिनी। वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल ऑल सॉल्यूशन। आज के सीरीज़ को स्टार्ट करने से पहले आपके लिए सरप्राइज क्वेश्चन है जो कि आपके स्क्रीन पर है। द लीडिंग प्रोड्यूसर ऑफ पपाया, बनाना एंड लेमन इन द वर्ल्ड इज़। हमारे विश्व में सबसे अग्रणी देश जो कि पपाया, बनाना और लेमन उत्पादन करते हैं। इस क्वेश्चन के आंसर को कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। By not wasting any time, let's start our question series on minerals and industries. So, the first question is, वेनिस इन इटली एंड वियना इन ऑस्ट्रिया आर फेमस फॉर। इटली में वेनिस और वियना ऑस्ट्रिया में किस लिए फेमस है? ऑप्शन ए पॉटरी, ऑप्शन बी ग्लास इंडस्ट्री, ऑप्शन सी केमिकल इंडस्ट्री, ऑप्शन डी टेक्सटाइल इंडस्ट्री। सो द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन बी ग्लास इंडस्ट्री। लेट्स मूव टू आवर नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 2, द बिगेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ यूरेनियम इन द वर्ल्ड इज। यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? ऑप्शन ए फ्रांस, ऑप्शन बी इंडिया, ऑप्शन सी यूएसए, ऑप्शन डी जायरे। सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी यूएसए। लेट्स मूव टू आवर नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 3, विच वन ऑफ द फॉलोइंग कंट्रीज हैज़ द लार्जेस्ट नोन रिजर्व ऑफ ऑयल। कौन सा ऐसा कंट्री है जिसके पास लार्जेस्ट ऑयल रिजर्व है? ऑप्शन ए कुवैत, ऑप्शन बी ईरान, ऑप्शन सी इराक, option D Niger. So the correct option is option A Kuwait. Let's move to our next question. Question number 4, silk textiles are mainly produced in। silk textile किस देश में ज़्यादातर उत्पादित होता है? ऑप्शन ए जापान एंड यूएसए, ऑप्शन बी जापान एंड चाइना, ऑप्शन सी चाइना एंड इंडिया, ऑप्शन डी यूएसए एंड यूके। सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी चाइना एंड इंडिया। Let's move to our next question. Question number 5, which of the following industries uses mica? कौन सा ऐसा इंडस्ट्री है जिसमें माइका यानी कि अभ्रक का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन ए ग्लास एंड पोट्री इंडस्ट्री, ऑप्शन बी इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्री, ऑप्शन सी स्टील इंडस्ट्री, ऑप्शन डी टेक्सटाइल इंडस्ट्री। सो द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन बी इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्रीज। लेट्स मूव टू आवर नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 5, लॉस एंजलिस इज फेमस फॉर। लॉस एंजलिस किस लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन ए गोल्डन बीचेस, ऑप्शन बी सीनिक ब्यूटी, ऑप्शन सी फिल्म स्टूडियो, ऑप्शन डी रॉकेट लॉन्चिंग स्टेशन। सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी फिल्म स्टूडियो। लेट्स मूव टू आवर नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 7, द चीफ इंडस्ट्री ऑफ अफगानिस्तान इज। अफगानिस्तान का सबसे महत्वपूर्ण इंडस्ट्री कौन सा है? ऑप्शन ए कॉटन टेक्सटाइल, ऑप्शन बी कारपेट मेकिंग, ऑप्शन सी शुगर रिफाइनिंग, ऑप्शन डी ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरिंग। So the correct option is option B carpet making. So let's move to our next question. Question number 8, the leading producer of sulfur is। सल्फर का सबसे ज़्यादा उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? ऑप्शन ए कनाडा, ऑप्शन बी यूएसए, ऑप्शन सी स्पेन, ऑप्शन डी इटली। सो द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन बी यूएसए। लेट्स मूव टू आवर नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 9, which one of the following desert is famous for the deposits of nitrites। इनमें से कौन सा मरुस्थल नाइट्राइट्स के डिपॉजिट्स के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन ए अटाकामा, ऑप्शन बी कालाहारी, ऑप्शन सी गोबी, ऑप्शन डी सहारा। सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन ए अटाकामा। अटाकामा डेजर्ट के बारे में ये फेमस है कि ये सबसे ओल्डेस्ट डेजर्ट है। सो लेट्स मूव टू आवर नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 10, विच ऑफ द फॉलोइंग कंट्रीज इज द बिगेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ मैंगो। इनमें से कौन सा देश सबसे बड़ा उत्पादक देश है मैंगो का? ऑप्शन ए इंडिया, ऑप्शन बी चाइना, ऑप्शन सी इंडोनेशिया, ऑप्शन डी मलेशिया। सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन ए इंडिया। ये इस सीरीज का सबसे आसान सा क्वेश्चन था। सो लेट्स मूव टू क्वेश्चन नंबर 11, इकोनॉमी ऑफ ब्राज़ील इज मोस्टली डिपेंडेंट ऑन। ब्राज़ील की इकोनॉमी किस पर डिपेंडेंट है? ऑप्शन ए टी, ऑप्शन बी कॉफ़ी, ऑप्शन सी राइस, ऑप्शन डी मेज। So the correct answer is option B coffee. Let's move to our next question. Question number 12, which of the following is the largest producer of copper। इनमें से कौन सा सबसे बड़ा उत्पादक कॉपर का उत्पादक देश है? ऑप्शन ए घाना, ऑप्शन बी मलेशिया, ऑप्शन सी ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन डी चिली। सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन डी चिली। Let's move to our next question. Question number 13, द मैक्सिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी प्रेजेंट डे वर्ल्ड इज प्रोवाइडेड बाई। सबसे ज़्यादा अमाउंट किस एनर्जी के लिए प्रोड्यूस किया जाता है?
ऑप्शन ए एटॉमिक एनर्जी, ऑप्शन बी कोल, ऑप्शन डी हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर रिसोर्सेज, ऑप्शन डी लिक्विड फ्यूल्स. So the correct option is option B, coal. Let's move to our next question. Question number 14. The Appalachian coal fields, one of the important coal fields of the world, are located in. Appalachian coal fields जो कि सबसे फेमस और महत्वपूर्ण कोल फील्ड है पूरे वर्ल्ड में, वो कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन ए चाइना, ऑप्शन बी ग्रेट ब्रिटेन, ऑप्शन सी यूएसए, ऑप्शन डी रसिया. सो द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन सी, यूएसए. विच कंट्री रैंक्स टॉप इन द माइनिंग ऑफ गोल्ड? कौन सा कंट्री गोल्ड के माइनिंग में फर्स्ट रैंक पर आता है? ऑप्शन ए कनाडा, ऑप्शन बी यूएसए, ऑप्शन सी चाइना, ऑप्शन डी साउथ अफ्रीका. सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन डी, साउथ अफ्रीका. लेट्स मूव टू आवर नेक्स्ट क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर 16. विच ऑफ द फॉलोइंग इज द लीडिंग प्रोड्यूसर ऑफ राइस? इनमें से कौन सा देश सबसे ज्यादा चावल के उत्पादन में अग्रणी है? ऑप्शन ए ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन बी अर्जेंटीना, ऑप्शन सी चाइना, ऑप्शन डी क्यूबा. So the correct option is option C, China. Let's move to our next question. Question number 17. Wind power is employed prominently in. Wind power सबसे ज़्यादा किस कंट्री में यूज होता है? ऑप्शन ए फ्रांस, ऑप्शन बी हॉलैंड, ऑप्शन सी सऊदी अरेबिया, ऑप्शन डी कनाडा. सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी, हॉलैंड. Let's move to our next question. Question number 18. The largest quantity of bauxite is found in. सबसे ज़्यादा क्वांटिटी बॉक्साइट का किस एरिया में फाउंड किया जाता है? ऑप्शन ए ट्रॉपिकल लैटिट्यूड, ऑप्शन बी मिड लैटिट्यूड, ऑप्शन सी हाई लैटिट्यूड, ऑप्शन डी टेम्परेट आइलैंड्स. सो द करेक्ट ऑप्शन इज ट्रॉपिकल लैटिट्यूड्स. लेट्स मूव टू आवर नेक्स्ट क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर 19. द प्रोडक्शन ऑफ नेचुरल रबर इज डोमिनेटेड बाय. नेचुरल रबर, जिसको प्राकृतिक रबर के नाम से जाना जाता है, वो कहाँ पर ज़्यादा उत्पादन होता है? ऑप्शन ए साउथ अमेरिका, ऑप्शन बी साउथ ईस्ट एशिया, ऑप्शन सी सेंट्रल अफ्रीका, ऑप्शन डी मेडिटेरियन रीजन. सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी, साउथ ईस्ट एशिया. लेट्स मूव टू आवर नेक्स्ट क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर 20. ये इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है. विच ऑफ द फॉलोइंग जनरली प्रोड्यूस द लार्जेस्ट क्वांटिटी ऑफ ऑरेंज? इनमें से कौन सा देश सबसे ज़्यादा संतरे का उत्पादन करता है? ऑप्शन ए यूएसए, ऑप्शन बी स्पेन, ऑप्शन सी ब्राज़ील, ऑप्शन डी चाइना. सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी, ब्राज़ील. थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें.